आ गए बहनचोद। देखो इस गेम ने ना कसम खा के रखी है कि हमें ये पूरा बर्बाद कर देगी पूरा। जैसे ही गेम चालू किया साउंड के लौड़े लग गए। साउंड ही नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं लगा के रखा। देखो देख लो, माँ छूट गई साउंड की। लेकिन जैसे ही हम कुछ और चालू करते हैं, कहाँ गया बहन। गेम खेलते हैं और फिर उसे रिकॉर्ड करते देखो हैं, फिर उसे साउंड आ रहा है, यहाँ साउंड आ रहा है, लेकिन गेम में साउंड नहीं आ रहा है। हम क्या करें, क्या करें? अरे यार।